ये गाय दिन भर सड़क पर आम बेचती है और अपना गुजारा करती है, लेकिन एक दिन एक हरामी बंदर गाय के पास आता है और फ्री में आम मांगने लगता है। गाय फ्री में आम देने से मना कर देती है। बंदर फोन करके अपनी टीम बुलाता है और बहुत सारे बंदर आते हैं, गाय के आम को फेंकने लगते हैं और बर्बाद करने लगते हैं। गाय यह सब देखकर उदास हो जाती है। गाय पुलिस स्टेशन फोन करके पुलिस बुलाती है। पुलिस आती है। गाय पुलिस को रोते हुए सारी बात बताती है। पुलिस गाय की बात मान लेते हैं और बंदरों को हथकड़ी पहनाकर जेल ले जाते हैं। यह क्या आपने अभी तक इस गाय के लिए एक लाइक नहीं किया?